नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बारिश के मौसम में बुखार, सर्दी, खांसी और जुकाम से बचने का आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, बारिश शुरू हो गई है। इस मौसम में बच्चे और बुजुर्ग लोगों को बुखार आना, सर्दी होना, खांसी होना, जुकाम की परेशानी होती है और परेशान हो जाते हैं। कई तरह की एंटीबायोटिक गोलियां डॉक्टर्स देते हैं जिसका साइड इफ़ेक्ट्स होता है। आज मैं इस वीडियो में बारिश में मौसम में होने वाले बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम को ठीक करने का आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ, जिसका इस्तेमाल करके बारिश के मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार जैसी बीमारियों से आप घर पर इलाज करके ठीक हो सकते हो। आइए जानते हैं दोस्तों आयुर्वेदिक नुस्खा बनाने की विधि। इसके लिए आपको 50 ग्राम सौंठ पाउडर लेना है। दूसरी चीज़ है 50 ग्राम अम्बा हल्दी पाउडर लेना है। तीसरी चीज़ है आपको 20 ग्राम काली मिर्च का पाउडर लेना है। चौथी चीज़ है आपको 7 लौंग को भूनकर पीसकर बनाया हुआ पाउडर लेना है। और पांचवी चीज़ है 250 ग्राम गुड़ लेना है। इसको बनाना कैसे है? इसको बनाने के लिए गुड़ को कढ़ाई में रखकर गैस पर रखना है। जब गुड़ पिघल जाए तब उसमें ये चारों पाउडर, सौंठ पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर और लौंग का पाउडर डालकर उसको अच्छी तरह गैस को बंद करके मिक्स करना है। और जब मिक्स हो जाए तो गैस को बंद करके हाथों को पानी वाले भीने करके इसकी छोटी छोटी चने के दाने जितनी गोलियां बनाकर रख देना है। ये हो गई बारिश के मौसम में होने वाली बीमारी बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी की दवाई। इसका इस्तेमाल कैसे करना है? बड़ी उम्र के लोगों को इसमें से 2-2 गोली गुनगुने पानी के साथ 2 टाइम लेनी है। और छोटे बच्चों को 1-1 गोली पानी के साथ 2 टाइम लेनी है। इसका उपयोग करने से बारिश के मौसम में होने वाली बीमारियां, बुखार आना, सर्दी होना, खांसी होना, जुकाम, इन सारी परेशानियों से बच सकते हो और मुक्ति मिलती है। और फालतू एंटीबायोटिक दवाइयाँ खाकर इसकी साइड इफ़ेक्ट से बच सकती है। दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आया है, वीडियो